सीजन में ट्रैक्टर पंचर होने से दिमाग का दही। साला ये ट्रैक्टर को भी आज ही पंचर होना था। साला हर बार सीजन में धोखा देता है। अभी ग्राहक फोन लगाएंगे। ये आया फोन किसका है? हेलो। आरती लेके आऊंगा तेरे पास में, तब जाके ट्रैक्टर लाएगा क्या मेरे खेत में तू? अबे अभी तेरे खेत में ट्रैक्टर ला रहा था, लेकिन साला ये पंचर हो गया बे। अबे साले, क्या मेरे को तूने पागल समझ के रखा है क्या? मेरे सामने दो लोगों के नाम लेके गया तू अभी, और मेरे को गेम दे रहा है तू? अबे भाई मेरे गेम नहीं दे रहा हूँ बे, सही में पंचर हो गया। इस बार साले तू किसी तीसरे के खेत में जा रहा होगा, इसलिए मेरे को बोल रहा है कि पंचर हो गया करके। अबे साले तेरे को एक बार बोलता हूँ पंचर हो गया तो समझ में नहीं आता क्या?